19 इंच एलईडी मॉनिटर का ये पावर सप्लाई है, डेड कंडीशन में था। अब ये 3 लाख वाला डायोड देख सकते हैं, ट्रांजिस्टर टाइप जो डायोड है ये हमारा शॉर्ट निकला है। फॉल्टी निकलने के नाम से हम लोगों ने क्या किया है, दूसरा वाला लगा दिया है। ये इसका ख़राब वाला है, सेम पीसीबी से निकाल के अब मार्केट से परचेस करके इसको लगा सकते हैं। फ्रेंड ये डायोड है, यहाँ से मैंने निकाल के लगाया है, डायोड है। तो डायोड डालने के बाद आगे देखते हैं हम लोग। तो मैं इसको पावर देता हूँ, पावर दे दिया फ्रेंड। आप देख सकते हैं इसका लाइट जो है हमारा आ गया है। अब मैं प्रॉपर इसको फिट करके पावर देता हूँ। पावर दे दिया फ्रेंड, लाइट हमारा आ गया। अब उठा के देखता हूँ हमारा आया कि नहीं। ये आप देख सकते हैं लेनोवो, और हमारा डिस्प्ले भी बन गया है। थैंक यू फ्रेंड्स, धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।